सस के पेट दुख जाएगा। देखिए रुको जरा। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? ताऊ ताऊ लोन वाला आ गया। लेकिन एक सेकंड, अरे भाई साहब ये कैसे हो गया? अरे भाई साहब आपको क्या बताऊं, ताऊ सुबह सुबह ठंडे पानी से नहा लिया और मर गए। अरे यार बेचारा लोन भरने से पहले ही मर गया। राम राम। तो तेरे को हरामी समझता था, तो राम निकला रे। लोन वाला चला गया क्या?